क्लाइमैक्स अभी बाकी है। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, बैक टू माय न्यू एपिसोड। तो कैसे हो मेरे यूट्यूब फैमिली, होप्स करता हूँ अच्छे होंगे और होना भी चाहिए। तो गाइस, फुल पावर तुम्हारा भाई आज आ चुका है फिर एक नया ब्लॉग लेके। तो फुल पावर आज के बाद कंटिन्यू आने वाला है गाइस। क्यों मैं 2-3 दिन ब्लॉग बनाता हूँ गाइस और फिर गायब हो जाता हूँ मैं। तो आज से नहीं होगा गाइस फुल पावर, अब लाइव स्टाइल भी ब्लॉगिंग चालू हो जाएगा। तो आज फाइनली गाइस आज जा रहे हैं रॉयल एनफील्ड शोरूम देखने के लिए, जीटी बाइक देखने के लिए गाइस। फुल पावर 650 सीसी का बाइक है गाइस। सब चेक करो गाइस, ये रहा मेरा पीछे यूट्यूब चैनल का लोगो, दिख रहा है आप सबको। ये रहा यूट्यूब चैनल का लोगो और ये रहा मेरा मोटो ब्लॉगिंग का हेलमेट सेटअप। तो चेक करो गाइस, ये है यूट्यूब चैनल का लोगो। हम अपने रूम में लगाने वाले हैं। तो फुल पावर देखते हैं गाइस कैसा लगता है लगाने के बाद। ये चेक करो गाइस, ये रहा मेरा GoPro हेलमेट मोटो ब्लॉगिंग सेटअप। और ये रहा गाइस, मैंने स्टिकर मारा के आए थे बाइक में भी अपना, इसमें भी। और यहाँ पर चेक करो गाइस, आप लोग को चेक कराते हैं। रुकिए थोड़ा बाइक हेलमेट रख देते हैं। यहाँ पर चेक करो गाइस, बहुत लोग मुझे देख के जलता है, इसलिए मैंने लिखा है हैशटैग कब तक जलोगे। तुम लोग जलते रहो, हम जलाते ही रहेंगे गाइस। तो फुल पावर। अरे चेक करो गाइस मेरा रूम कलेक्शन, मेरा यहाँ पर जितना भी देख रहे हो ना, मेरा ही पूरा ड्रेस है गाइस। यहाँ पर मेरा ही पूरा ड्रेस है। और ये जैकेट मैं पहन के जाने वाला हूँ। मैंने कल यही जैकेट लगा के गया था गाइस वीडियो बनाने के लिए। मैंने कल वीडियो तो नहीं बनाया था, तो आज फुल पावर आज वीडियो आएगा गाइस। देखते हैं कहाँ तक आती है फुल पावर। आज से बम ब्लॉग्स आने वाला है। फाइनली गाइस, तुम्हारा भाई आज आ चुका है, तुम्हारा सुपर भैया फुल पावर मोटो ब्लॉगिंग सेटअप में। तो कभी ऐसे हाल हो गया था मेरा लाइफ में गाइस, कभी ऊपर जा रही है, कभी मेरा लाइफ कभी डाउन जा रही है गाइस। तो सब सॉर्ट आउट हो चुका है गाइस। तो आज फुल पावर तुम्हारा भाई आ चुका है मोटो ब्लॉगिंग सेटअप में। तो कंटिन्यू आज से मोटो ब्लॉगिंग सेटअप डेली बम ब्लॉग्स आने वाले हैं गाइस। लाइफ स्टाइल ब्लॉगिंग भी मैं चालू कर दूंगा गाड़ी में। इस पर जाऊँगा तो फुल पावर चालू कर दूंगा गाइस। मैंने 15 दिन पहले ही आप सबको मैंने बोला था जो लाइफ स्टाइल ब्लॉगिंग चालू कर दूंगा, तो मैं नहीं चालू कर पाया था। मेरा गाड़ी ब्रेक डाउन हो गया था, तो 15-16 दिन कम से कम मेरा गाड़ी शोरूम में था गाइस, इसलिए मैंने लाइफ स्टाइल ब्लॉगिंग नहीं चालू कर पा रहा था। तो आज से फुल पावर मोटो ब्लॉगिंग चालू कर दिया है गाइस। कंटिन्यू आने वाला है, कल परसों डेली अब आएगा गाइस। देखेंगे, जितना भी कोशिश करके देखेंगे, जितना भी आता है। तो आज जाने वाले हैं रॉयल एनफील्ड बुलेट शोरूम गाइस, जीटी का टेस्ट ड्राइव लेने के लिए। तो देखते हैं गाइस कैसा लगता है जीटी चलाने। मैं ले रहा हूँ 100K में, मेरे मम्मी पापा को बोला है गाइस। तो मम्मी पापा बोलते हैं 100K जब तक तेरा सब्सक्राइबर नहीं होगा खुद के दाम पे ले गाइस। बाइक लेना है तो खुद के दाम पे ले। तो देखते हैं गाइस, फाइनली गाइस पहुँच चुके हैं बुलेट रॉयल एनफील्ड। तो देखते हैं गाइस जीटी है क्या नहीं है, देखते हैं गाइस। फाइनली गाइस पहुंच चुके हैं रॉयल एनफील्ड। ये हाल देखो, कौन सा बाइक में किसका टैंकी लगा के रखा है गाइस, चेक करो। कौन कंपनी का बाइक है ये? निंजा S2 है क्या? तो देखते हैं गाइस शोरूम में जाके फुल पावर। तो नहीं है।
कौन सा बाइक है ये? हंटर न्यू मॉडल है क्या? 650 है। ये रहा गाइस फुल पावर तुम्हारा भाई का GT। तो देखते हैं गाइस टेस्ट ड्राइव लेने के लिए देता है कि नहीं देता है गाइस फुल पावर। चेक करो गाइस, मॉन्स्टर, पूरा मॉन्स्टर है गाइस। चेक करो गाइस, कौन सा मॉडल है? कौन सा मॉडल है? मॉडल क्या बोलो? हाँ टैब डेट टैब नहीं को स्टार्ट मारिए, स्टार्ट हो जाएगा। नया मॉडल है, सुनने एलुअल है ना। फाइनली गाइस देखते हैं कूल स्टार्ट करके। चेक करो गाइस, लुक चेक करो गाइस। ये बेस वेरिएंट है क्या? कौन सा मॉडल है ये? इससे भी टॉप मॉडल आता है ना? प्राइस कितना है इसका? 4 लाख। और उसका? उसका प्राइस है 4 लाख 35 हज़ार। पूरा पागल मशीन है गाइस, चेक करो, लुक चेक करो गाइस। फाइनली गाइस तुम्हारा भाई निकल चुका है रॉयल एनफील्ड शोरूम से। तो अभी जा रहे हैं गाइस दूसरे शोरूम में, जिस शोरूम में मैंने बात किया था गाइस, अभी जा रहे हैं उस शोरूम में। तो देखते हैं गाइस, यहाँ पर तो टेस्ट ड्राइव मैंने मांगा तो टेस्ट ड्राइव बोलता है नहीं देंगे, नहीं मेरा नया बाइक का नहीं देते हैं। हर शोरूम का देते हैं भाई टेस्ट ड्राइव, और बोलते हैं नहीं देंगे टेस्ट ड्राइव। ठीक है भाई, तुम्हारा बाइक है, तुम समझो। तो मुझे बहुत जांच पड़ताल करके लेना पड़ेगा गाइस बाइक। डिसीजन बहुत बड़ा डिसीजन है गाइस लाइफ में। ये गलती मैंने लिया था गाइस, तो ये बाइक मैंने लेने का प्लान नहीं था गाइस, गलती से ले लिया था। तो मैं अब इस बार लूँगा बाइक, तो बहुत सोच समझ के लेना पड़ेगा मुझे गाइस फुल पावर। तो आज देखते हैं गाइस, भागा के रॉकेट को, क्या बोलते हो इसका नाम रॉकेट रखा जाए? ये बहुत पागल, ये भी बहुत पागल मशीन है गाइस। चेक करो, आज से तुम्हारा भाई का बम बम ब्लॉग्स आने वाला है कंटिन्यू। मैं छोड़ छोड़ के ब्लॉग्स बनाता हूँ ना गाइस, तो मुझे गिल्टी फील हो रही है अपने आप को, जब मैं क्यों भाई ब्लॉगिंग मैंने स्टार्ट किया, ध्यान ही नहीं देता हूँ ब्लॉगिंग में, तो मुझे बहुत गिल्टी फील हुआ गाइस। तो आज से फुल पावर तुम्हारा भाई का जाने वाला है, देखेंगे गाइस। उस शुरू में जाके मैंने जिस शुरू में मैंने बात किया था गाइस, बोला था टेस्ट ड्राइव देंगे,
जित दिया तो अच्छा ही बात है, नहीं दिया तो भाई जिस दिन आएंगे उस दिन ही उठा के लेके जाएंगे पूरा कैश में। जल्द से जल्द आप लोग 100 के सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दो, मम्मी पापा को कन्विंस कर लूँगा गाइस। और सबसे मुश्किल चीज़ क्या है, जो लोग जलते हैं, इसलिए मैंने कुछ लिखा के रखा है मेरे हीटर के लिए। चेक करो गाइस, हैशटैग कब तक जलोगे। हम अपना काम करते ही जाएंगे, तुम लोग जलते हो तो जलते ही रहो और कुछ काम नहीं। इतना जलते हैं भाई, इतना जलते हैं लोग, क्यों मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कोई भाई कोई अच्छा काम कर रहे तो भाई उसको और सपोर्ट करो उसको, और तो भाई जलते ही है, ये आगे निकल जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। बहुत लोग मुझे बोलते हैं गाइस ये सब बाइक में नहीं होगा, पल्सर मल्सर में नहीं होगा, बड़ा बाइक लेना पड़ेगा, नहीं कावासाकी का बाइक लेना पड़ेगा, ये बाइक लेना पड़ेगा, वो बाइक लेना पड़ेगा। फिर बोलते हैं गांव देहात में नहीं होगा, शहर जाना पड़ेगा। तो ये कौन सी बात हुई। हम जो काम मुमकिन चीज़ है उसको भी हमें हम मुमकिन कर देते हैं गाइस। तो फुल पावर तुम्हारा भाई का आज से बम ब्लॉग्स आने वाले हैं। जो गाड़ी में ब्लॉग्स बनेगा ना गाइस, तबाही मचा दूंगा वो ब्लॉग्स में। सिर्फ आप लोग को इतना ही बोलता हूँ, सब्सक्राइब किया करो। मेरा काम है मोटो ब्लॉगिंग लाना, वीडियो बनाना मेरा काम है, और आप लोग सिर्फ सब्सक्राइब करोगा। इस फुल पावर सपोर्ट करो तुम्हारा भाई का। तुम्हारा सुपर भैया बहुत मेहनत कर रहे हैं लाइफ में। मैंने अभी तक जितना भी काम किया है ना गाइस, फुल पावर तुम्हारा भाई मेहनत ही करते आ रहे हैं, मेहनत ही करते आए हैं। जो मैंने बोल दिया ठान लिया गाइस, ऊपर वाले ने मेरा साथ दे दिया, तो वो काम को मैंने मुमकिन करके ही छोड़ूंगा गाइस। फुल पावर मैंने अभी तक मैंने जो भी काम किया है, आज जो मैंने बोल दिया लेंगे, ये बाइक लेंगे, चाहे कुछ भी लेंगे, चाहे घर देंगे, मैंने जो कुछ किया अभी तक लाइफ में गाइस, ऊपर वाले ने मेरा साथ दिया, तो मैंने उसका पीछा जब तक नहीं होता तब तक मैं पीछा नहीं छोड़ता हूँ उसका। तो फुल पावर आज को देखते हैं गाइस। मुझे गाइस बोलना एक बात, जब वीडियो में एक बंदा ने मुझे कमेंट किया था, भाई आप गाइस बहुत कर रहे हो, इसलिए मेरा यूट्यूब फैमिली है भाई, हर सुख दुख का बात मैं किया करूँगा। मेरे भाई से जो भी देख रही है, मेरा सिस्टर देख रही है, मेरा भाई देख रही है, मेरा चाचा देख रही है, जो भी देख रही है, मैं बहुत मेरे यूट्यूब फैमिली को प्यार करता हूँ गाइस। जितने अपने आप को करता हूँ, जितना मेरे पेरेंट्स के करता हूँ, जितना मेरे भाई बहन को करता हूँ, उतना ही मैं अपने फैमिली मेम्बर मानता हूँ मेरे यूट्यूब फैमिली को। वो भी तो मेरा फैमिली ही है। तो आज से कंटिन्यू आने वाले हैं गाइस फुल पावर। और एक चीज़, आप लोग जितने प्रैंक वीडियो देखना चाहते हो तो आज ही कल डाल दूंगा गाइस फुल पावर प्रैंक वीडियो। मैंने बोला था गाइस, जो मेरा फ्रेंड था ना मालदा में, उसको मैंने बोला चलो करते हैं ब्लॉगिंग। तो उसको बहुत शर्मिली लड़की है गाइस, इसलिए ब्लॉगिंग बोलता है मुझसे नहीं होगा, कोई बात नहीं, आपसे नहीं होगा, आप ट्रेनिंग ले लो। तो इसलिए उसको घर में बिठा के रख दिया है गाइस। जैसे सीखो पहले तुम कैसे ब्लॉगिंग करते हैं, क्या करते हैं, नहीं करते हैं, हर चीज़ सीख लो। और मेरी मम्मी पापा ये वीडियो देख रही है तो क्या